Hello students, I am Arsh, your class teacher of KG. I hope you all will be good. Student, today I will teach you about sound of vowel A. So let's read it. Student, आप लोगों ने वॉवल्स के बारे में पढ़ा. वॉवल कौन कौन से होते हैं? ए, ई, आई, ओ, यू. ये अंग्रेजी के पांच प्रमुख अक्षर हैं. अक्षर हैं. लेट्स टेक द वोवेल ए. चलो वोवेल ए को लेते हैं. ए को ए पढ़ा जाता है, ए को ए भी पढ़ा जाता है. साउंड्स ऑफ वोवेल ए. ये स्वर की ध्वनियाँ. लेट्स रीड इट. BAT बैट, बैट मीन्स बल्ला. APEF, एफ मीन्स लंगूर. CAP कैप, कैप मीन्स टोपी. AIM एम, एम मीन्स लक्ष्य. MAT मैट, मैट मीन्स चटाई. RAT रैट, रैट मीन्स चूहा. MAN मैन, मैन मीन्स आदमी. SAD सैड, सैड मीन्स दुख. VAN वैन, वैन मीन्स गाड़ी. FAN फैन, फैन मीन्स पंखा. आप लोग भी साथ में रीड करेंगे. एक बार फिर से देखिए. लेट्स टेक द वोवेल ए. ए को ए पढ़ा जाता है, ए को ए भी पढ़ा जाता है. साउंड ऑफ वोवेल ए. लेट्स रीड इट. BAT बैट, बैट मीन्स बल्ला. APEF, एफ मीन्स लंगूर. CAP कैप, कैप मीन्स टोपी. AIM एम, एम मीन्स लक्ष्य. MAT मैट, मैट मीन्स चटाई. RAT रैट, रैट मीन्स चूहा. MAN मैन, मैन मीन्स आदमी. SAD सैड, सैड मीन्स दुख. WAN वैन, वैन मीन्स. VAN वैन, वैन मीन्स गाड़ी. FAN फैन, फैन मीन्स पंखा. And this is your homework, same as. Please complete your homework. We will meet tomorrow. Bye bye children. Take care you all and thank you.